लूज लूज। मोहम्मद सरवर खां, कहाँ से आए हैं आप? दिलदार नगर गाजीपुर, यूपी से? यूपी। अच्छा जी, कहाँ आए हैं? इस पैथी को करने से हमको काफ़ी आराम मिला यहाँ 4 दिन रुकने से। अच्छा, 4 दिन ट्रीटमेंट लिया है तो कितना प्रतिशत आराम मिला है आपको? करीब करीब 80% से ज़्यादा आराम मिला है। चलिए। शोल्डर में दर्द था और गर्दन के नीचे जो है अच्छा। दर्द था। राय दें, अच्छी राय देंगे कि वो लोग आकर के आपको दिखावें और ट्रीटमेंट अच्छे की तरह से करावें अपना। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, लीजिए, छोड़िए, लूज छोड़ दीजिए। सीधे लेटिए। लूज लूज, डिकम्प्रेस। करवट लीजिए, नंबर स्पैन को धीरे से साइड में, दोनों साइड में। बड़ी स्प्रिंग लूज रखिए बॉडी। आप सीधे ले लीजिए, बढ़ जाना। लूज रखिए। नीचे रखिए। लूज रखिए, एक बार और, बस। कर्टन कर देता हूँ। लूज रखिए, दर्द तो नहीं है?
हाय फ्रेंड, दिस इज़ डॉक्टर विनय मैसी और ये हमारे पेशेंट हैं जिनको सर्वाइकल रेडिकुलोपैथी का प्रॉब्लम था, नेक में प्रॉब्लम था और शोल्डर में भी। तो आइए इनसे बात करते हैं। ये पकड़ लीजिए। हाँ, तो आपका नाम बता दीजिए, उसमें कैमरे में देखिए। हाँ, आपका नाम बता दीजिए। नाम मोहम्मद सरवर खां, कहाँ से आए हैं आप? दिलदार नगर गाजीपुर, गाजीपुर यूपी से। यूपी। अच्छा जी, तो ट्रीटमेंट के बारे में कैसा पता पड़ा आपको? रायपुर फारूक वारसी के जरिए मालूम हुआ कि डॉक्टर साहब कैंप में गए थे तो बहुत लोगों को आराम मिला, तो उसी समझ के हमने टिकट कराया आज बेर का, फिर यहाँ आप इलाज के लिए आए। तो मतलब कहाँ दिखाया आपने? पहले कहीं दिखाया आपने प्रॉब्लम? हमने BHU में डॉक्टर दीपिका जोशी को दिखाया था, AZ अंसारी को दिखाया था, लेकिन कोई खास आराम नहीं मिला। अच्छा, तो यहाँ पे आप आए हैं? इस पैथी को करने से हमको काफ़ी आराम मिला यहाँ 4 दिन रुकने से। अच्छा, 4 दिन ट्रीटमेंट लिया है, तो कितना प्रतिशत आराम मिला है आपको? करीब करीब 80% से ज़्यादा आराम मिला है। और दिक्कत क्या आपकी इसमें थी, गर्दन में? हाँ, शोल्डर में चक्कर आता था, शोल्डर में दर्द था और गर्दन के नीचे जो है दर्द था। चलिए, अच्छा, आप वीडियो के माध्यम से अभी जैसे किसी और को भी कोई दिक्कत हो तो आप उनको क्या बताना चाहेंगे? उनको राय दें, अच्छी राय देंगे कि वो लोग आकर के आपको दिखावें और ट्रीटमेंट अच्छे की तरह से करावें अपना।